तो ये होता है जब भी आपका जो डॉग है वो एकदम गहरी नींद में हो। ये बेसिकली लैब्राडोर डॉग्स में ही होता है कि जब वो एकदम गहरी नींद में होते हैं तो उनका जो कुछ पोस्चर होता है वो इस तरीके से हो जाता है कि हाथ ऊपर और मुंह नीचे। और अगर हम थोड़ा सा क्लोजअप लें यहाँ से, ये एकदम गहरी नींद में है सकत, मतलब बहुत ज़्यादा गहरी नींद में, शराबी हो चुका है सकत। मतलब से अन्नी शराब पी हुई है और अन्नी शराब पी के लेट गया है बंदा। देख सकते हैं अगर आप, ये स्नोर भी कर रहा है सकत।